राम राम दोस्तों, गुड आफ्टरनून। जय हनुमान दोस्तों। लेट हो रहे थे भाई, फटाफट जल्दी जल्दी भागते भागते आए ना, चल के काफी दूर आना पड़ा क्योंकि आज क्या करना है, आज जाला मारना है ना। देखो हड़बड़ी में भागते भागते जो आए हैं, टेंट में लगाने के लिए वो स्टेक्स भूल गए। अब कुछ बुश क्राफ्ट तरीका करके लकड़ी वकड़ी सेट करके एडजस्ट करना पड़ेगा। ऐसे ही करना पड़ेगा भाई। आज तो चल के आए हैं। बहुत दूर चल के आना पड़ा, गाड़ी को बहुत पीछे छोड़ दिया और दोनों हाथों में काफी सारे सामान भी थे, इसलिए आते वक्त कुछ ब्लॉग भी नहीं बना पाए। हवा तो नहीं है, सेट हो जाएगा ना बिना स्टेक भी। उड़ेगा तो नहीं? उड़ेगा। बीच में देख रहा था बारिश थोड़ा दूर चला गया भाई। हाँ पता नहीं, कह नहीं सकते, अगले 3-4 दिनों में फिर से हो भी सकती है। बैग वैग रख देते हैं। चल गया, थोड़ा लकड़ी लगा लिया, काम बन जाएगा। इसे देखते हैं, कोशिश किया जाएगा फिशिंग करने के लिए। उस दिन तो मैंने थोड़ा पकड़ लिया था वो फिशिंग रॉड से, आज वो राउंड वाला जाला लाए हैं, उससे कोशिश करेंगे। लेकिन ज़्यादा बड़े बड़े फिशेस लगेंगे इसकी उम्मीद मत रखिएगा, क्योंकि क्रीक व्रीक में ना छोटे छोटे मछलियाँ ही होते हैं ज़्यादातर। सब खिला लगा दे भाई, लास्ट खिला बाकी है। कहाँ लगाना है इसको? वो साइड में। इसमें से सामान बाद में निकाल लेंगे। चलो सबसे पहले चला जाए बिना देरी किए फिशिंग करने, इससे पहले अंधेरा हो जाए, है ना। फेंकोगे? अंदर तक डाल के देखें पहले। चलो क्या लगता है ऐसी भी? लगी है लगी भाई। हाँ देखो, ये देखो, लगी। रुको बाल्टी में पानी लाता हूँ, जल्दी जाओ, मर जाएगी नहीं तो। इसीलिए ही साथ में बाल्टी लाया था, पानी डाल के इसमें डालेंगे। ये देखो, ये ऐसे मरने जैसा नाटक करेंगे, थोड़ा ऐसे हिलाओगे तो ऐसे ऐसे हिलेंगे। किसी किसी को लगता है मरा हुआ मछली पकड़ लेते हैं, ऐसे ही दिखा देते हैं, खुद ऐसे ऐसे हिलाते हैं, बोलते हैं। अब इससे ज़्यादा और क्या प्रूफ देंगे बोलिए। ये देखो भाई, पुटर पुटर कर रही है ना। यहाँ से तो 1-2 बार डाला, अब बिना आवाज़ किए वहाँ से भी 2-3 बार ट्राई करेंगे, खूब करते हैं और भी बड़े बड़े कुछ मछली फंस जाएं। ये क्या था भाई? पानी में जाला डाल रहे हो या पेड़ों में जाला डाल रहे हो? एक मछली पकड़ के मैं भी आया था भाई। डालो भैया, डालो वहां से। अच्छी है भाई। बड़ी लगी या छोटी? नहीं फंसी क्या? आया था भाई, चला गया।
क्या कर रहे हो भाई? डाली पेड़ पत्तों पर ही जाला डाल रहे हो, कब से मैं देख रहा हूँ। पानी में डाला करो भाई। भाई सियार चिल्ला रहे हैं, देखो मछली पकड़े कि नहीं, सियार चिल्लाना स्टार्ट हो गए। फंसी क्या? भाई सियार चिल्ला रहे हैं, देखो देख रहे हो अभी से, दिन के टाइम से ही वही से एरिया से। काफी शेर लगता है। पकड़ में आया कि नहीं? भाई ला तो ऐसे रहे हो जैसे बड़ी सी मछली फंस गई। फंसी क्या? नहीं लगा है। फंसी है क्या? तो लगा फंसी थी। देखा, हाँ कूद गई, जगह से कूद गई। चलो भाई, और तो पकड़ में नहीं आई, ये एक मछली का क्या करेंगे, छोड़ दो पानी में। मरा के बचा है, देखेंगे भाई। जिंदा होगी लगता है, पानी डाल दिया था ना, इतनी जल्दी थोड़ी मरेगी। अंदर अंदर भाग रही है। अरे रे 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 रे। चलो भाई, छोड़ दो पानी में, जाओ रे। पास में ही आम का पेड़ मिल गया, देखो कितने सारे आम लगे हैं। और पास में आके देखा तो कितने गिरे हुए मिले, देखो ये सब पक गए हैं बढ़िया से। एक खा के भी देख लिया भाई। खा के देख लिया, मीठा है ना? हाँ पूरा मीठा है। ठीक है भाई, टेस्ट करेंगे बाकी। भाई लगता है आज भी बहुत सारे कीड़े मकोड़े तंग कर सकते हैं, इसलिए मैं सोच रहा हूँ फिलहाल जब तक ज़रूरत नहीं होती ना, अंदर लाइट नहीं जलाएंगे। ठीक है भाई। दिख रहा है तो क्लियर सब कुछ। तो वहाँ जो आम के लिए गए थे, आते वक्त ये सब लकड़ियाँ भी मिल गए, एक साथ ले आए थे। बाकी पत्थर तो थे ही, इसलिए आज नेचुरल चूल्हा ही इस्तेमाल हो जाएगा। आज नेचुरल चूल्हा ही इस्तेमाल कर देते हैं। लेकिन काफ़ी सारे सूखे लकड़ी मिल गए, देखो मज़ा आ जाएगा। देखो 4 लोग फिर से चिल्लाने लगे हैं अभी। घेर लिए लगता है। क्या बात है, चारों तरफ से घेर रहे हैं क्या? काफी शेर है भाई, इधर लगता है। तो अभी से ही वो बता रहे हैं भाई ये जंगल है, संभल के रहो, बोल रहे हैं क्या? ऐसे ही। अभी तो देर रात भी नहीं हुआ, उनके चिल्लाना शुरू हो गया भाई। वही तो सबसे पहले क्या बोलते हैं इसको, टूर
टूर दाल डाल देते हैं, टूर दाल डाल देते हैं। देखो ये डबल दाल हो गया भाई। टूर दाल भी कहते हैं, अरहर दाल भी कहते हैं। 1 कप दाल में करीबन कितना 2.5 कप पानी ऐड कर देंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक, और कुछ नहीं चाहिए भैया। डालो भाई, जो मर्जी वो डाल दो। जो मर्जी, लकड़ियाँ मर्जी है डालने का, डाल दूँ क्या? लकड़ी का क्या डालने का क्या तरीका होता है भाई? अभी बोले जो मर्जी डाल दो। वह डालो, चिकन डालो, मटन डालो, मछली भी डालने से चलेगा। अच्छा, दाल में चिकन डालते हैं क्या? पहली बार सुन लो। तो दाल चिकन बना लेंगे क्या? देखो नहीं तो एक्सपेरिमेंट हो जाएगा फिर। ये हमारे तरीके से है भाई। ठीक है, एक बार बना लेंगे चिकन भी। हो रहा है तो नहीं हो रहा है भाई, ये थोड़ा इसको थोड़ा ऐसे खिसका लो, पत्थर को यहाँ थोड़ा खिसका लेंगे तो हो जाएगा। हो जाएगा। और थोड़ा क्या? हाँ, ये प्रेशर थोड़ा छोटा है और हैंडल तो अब हो जाएगा। ठीक है, एक काम करते हैं, इसको यहाँ पे उबलने देते हैं, तब तक वहाँ बाकी का काम कर लेते हैं। हाँ ठीक है भाई। कम से कम 4-5 सीटी तो चाहिए, मारता रहिए सीटी, बुलाने पे आएंगे सीटी मार के। और जो अगला आइटम बनाएंगे उसके लिए तो गैस में ही बनाना पड़ेगा। तो अगला क्या आइटम है भाई, ये दिखाते जाओगे? पहले आलू को उबालना है भाई। गैस में उबाल लेंगे। आज थोड़ा लंबा वाला प्रोसेस है भाई, क्योंकि 2-3 टाइप के बनाएंगे ना, इसीलिए। कीड़े बहुत तंग कर रहे हैं भाई, जहाँ भी जाओ हमेशा चले आते हैं, हर जगह पर कितने सारे। देखो काम करना मुश्किल हो जा रहा है। डाल दो भाई आलू। क्या हो रहा है भाई? चल रहा है तो सीटी मारने लगा है, लेकिन अभी तक हुआ नहीं होगा। कितने सीटी से हो जाएगा भाई? ये दाल तो थोड़ा मोटा वाला होता है ना, इसलिए कम से कम 5 सीटी तो चाहिए ही होगा। घुमाने वाला लेके आता हूँ, रुको। मस्त उबल रहा है ये भी। छुरे से देखो तो हो गया क्या, कैसे पता चलेगा? ऑलमोस्ट, और थोड़ी देर। रोज रोज कैंपिंग आके मुझे थोड़ा बोर लग रहा है भाई। मैं सोच रहा था कुछ दिन के लिए फैमिली के साथ एक जरूर टूर चला जाऊंगा। लगता है लॉन्ग टूर चले जाओगे तो भैया वो डायलॉग तो सुने होंगे, कहीं पे पहुंचने के लिए कहीं से सूटकेस लेके निकलना पड़ता है। इस डायलॉग कुछ सुना सुना लग रहा है भाई। कुछ मूवी से क्या चुराया क्या? मूवी से मेरा अपना खुद का डायलॉग है भाई। वो मूवी का डायलॉग मैंने मॉडिफाई कर दिया थोड़ा। हमेशा ही मूवी का डायलॉग ही बोलता रहूँगा क्या? ये मेरा खुद का डायलॉग है। तो सूटकेस से याद आया भाई, बैगेज और सूटकेसेस में काफ़ी सारे ऑफर चल रहे हैं फ्लिपकार्ट पर, जानते हो? ये देखो कितने वैरायटी। सूटकेस की भी आजकल ऑफर चल रहा है। और नहीं तो क्या क्या सोच रहे हो? देखो अलग अलग वैरायटी में, अलग अलग डिज़ाइन में, देखो अलग अलग साइज़ में अवेलेबल है। एक साथ 10-15 दिन के टूर में अगर निकलना चाहते हो, बच्चों के साथ, फैमिली के साथ, बीवी के साथ, 3-4 सूटकेस मंगवा लो, पैक कर लो, निकल जाओ फिर टूर पे। फिर वहाँ से अगर तुम्हारा मन करेगा उत्तराखंड जाने के लिए,
और तुम्हारी भाभी जी का मन करेगा हिमाचल जाने के लिए, वहाँ से फिर डिवाइड हो जाना, 2 सूटकेस तुम लेके चले जाना, 2 सूटकेस वो लेके चले जाएंगे, है ना, 4 सूटकेस मंगवा लो भाई। फिर तुम उत्तराखंड घूम के आ जाना, वो हिमाचल घूम के आ जाएंगे। सही याद दिलाया भाई। फिर दिल्ली में आके मिल जाना, वहाँ से आके यहाँ आ जाना। सही क्या याद दिलाया। हाँ। मेरे पास एक सूटकेस है भाई। एक सूटकेस नहीं होगा भाई, ये क्या लाइट भी बुझ गया? सही टाइम में समझ गया, वो लाइट भी लग गया। हाँ, बैटरी गया उसका। एक सूटकेस से नहीं होगा नहीं भाई। होगा। जब तक तुम सूटकेस ऑर्डर करते हो तब तक मैं बैटरी चेंज कर लेता हूँ, ठीक है? ठीक है भाई। भैया इधर प्रेशर कुकर उतार दिया मैंने, उतार दिया? उतार दिया। अच्छा किया, ये तो सूख जाता पानी, फिर जल जाता भाई। नहीं तो जला हुआ खाना पड़ेगा भाई। ये देखो भाई, हो गया। क्या कीड़े मकोड़े तंग कर रहे हैं। ये तो पता चला दाल फिर जल जाएगा तो जला हुआ दाल खाना पड़ेगा। हाँ याद आया भाई। क्या याद है? आते समय कड़ी पत्ता वो सामने भी देखा था मैंने, कड़ी पत्ता की पेड़ भाई। पेड़ है क्या? हाँ, काटना खत्म हो जाए, थोड़ा नेचुरल वाला कड़ी पत्ता भी तोड़ के लाएंगे अभी। कहाँ पर है वो वाला? क्या? हाँ हाँ हाँ, देखा। हाँ हाँ हाँ, लेंगे, नेचुरल कड़ी पत्ता से बना लेंगे। पहले मैं एक नजर तो डाल दूं, तो पता चला कोई जानवर आके हमारी ओर पूरा निगरानी रख के बैठा है। पानी के पास इसलिए ही खतरा होता है भाई। शाम के टाइम में ना जानवर पानी पीने आ जाते हैं। वही तो मैं देख रहा हूँ, किसी की आंखें वाखें चमक जाए। आज थोड़ा मछली खाने के लिए मन था भाई। क्या करेंगे, एक ही मछली फंसी। ज्यादा मछलियां फंसते तो शायद बनाते। क्या करेंगे भाई, मेरा हाथ आज क्या हो रहा था। कैसे कैसे फेंक रहे थे भाई? तो जाला को पानी में डाल रहे थे या झाड़ियों में डाल रहे थे? धीरे से। मैं भी थोड़ा लाइट को दूर रखा हूँ, नहीं तो कीड़े अंदर चले जाएंगे। जला नहीं तो वो पूरी ना जला, नहीं जला नहीं। अरे वाह, बढ़िया पक गया है। देखो देखो, कीड़े को और मत लाओ भाई। मस्त भाई, गल गया, एकदम गल गया। प्रेशर कुकर काम आ गया। साइड में गैस जा रहा था, मैं सोचा था नहीं होगा, फिर भी हो गया। फिर भी हो गया भाई। इस पिटारे में जानते हो क्या है? खजाना है, खजाना है, खजाना। ये देखो खजाना। आए, ये तो लहसुन है भाई। लहसुन कोई खजाने से कम है क्या? कितने लाभदायक होता है जानते हो? इससे शरीर के कितने बेनिफिट्स होते हैं। हार्ट के लिए अच्छा है, और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, मुझे भी नहीं पता। ये भी क्या फ्लिपकार्ट से आता है क्या? ये लोकल से ही आता है भाई। अब हर चीज़ फ्लिपकार्ट से ही मंगवाओगे क्या? कमाल करते हो भाई। शादी तुमने यहाँ पे रियल किया था या फ्लिपकार्ट में किया था? मैं सोच रहा था ये भी क्या फ्लिपकार्ट में ऑफर चल रहा है क्या? ये लोकल ऑफर चल रहा था, किलो 120। आपके एरिया में बताना दोस्तों, लहसुन कितना रुपया चल रहा है आपके एरिया में किलो के हिसाब से? हमारे यहाँ 120 चल रहा था। मैंने उस वक्त 1 किलो उठा लिया। इतने सस्ते नहीं मिलेगा। और अभी सोचा ये फ्लिपकार्ट में नहीं है। हाँ, ये लोकल कार्ट में है। छील लेंगे। कितने, एक कितने चाहिए? 5-6 से हो जाएगा लगता है, नहीं तो ज़्यादा भी डालेंगे तो पूरा मेडिसिन लगेगा। देखो, लेकिन काफ़ी मेडिसिनल बेनिफिट्स होते हैं इसमें, आयुर्वेदिक गुण होते हैं ना, काफ़ी गुणों से संपन्न। मैं तो इतना तो ज़्यादा नहीं मालूम भाई। नहीं, मुझे मालूम है, मैं कल सुना हूँ भाई। अच्छा, नहीं मुझे इतना पता है, हार्ट के लिए काफ़ी फायदेमंद रहता है। और क्या क्या बेनिफिट होते हैं, अगर हमारे दर्शक हमारे थोड़ा हेल्प कर देंगे, गाइड कर देंगे, तो नॉलेज दे देंगे, तो और भी बढ़िया हो जाएगा, है ना? मैं सुना हूँ चिकन के लिए बेनिफिट होता है। हर बात में चिकन ही घुसेड़ना है क्या तुमको? अब लहसुन में चिकन कहाँ से आया भाई? रुको रुको, एक काम करते हैं, नेक्स्ट कैंपिंग में चिकन ही बना लेंगे भाई।
लेकिन मेरा एक शर्त है, क्या भाई? नेक्स्ट कैंपिंग में चिकन तो बनाएंगे, कुछ हटके होना चाहिए भाई। वो रेगुलर सिर्फ लाके क्या वो बोलते हैं, सिर्फ भुनाई करके वो करने से नहीं होगा, कौसने से नहीं होगा। कुछ अलग तरीके से बनाएंगे चिकन को, क्या बोलते हो? कुछ चैलेंज टाइप हो जाए। बनाएंगे भाई, पहले तुम ट्राई करना भाई। अब मैं ही ट्राई करूँगा, घबरा मत, मिल के खाएंगे। लेकिन कुछ हटके बनाना पड़ेगा, हाँ जैसे कि बारबेक्यू या फिर कबाब, ऐसे कुछ बनाएंगे, टिक्का मसाला, ऐसे कुछ हटके रेसिपी होना चाहिए थोड़ा। तो फिर मैं पहले ट्राई करूँगा भाई। हाँ, नाम सुन के मैं पहले ट्राई ठीक है भाई, ट्राई कर लेना, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइम वही आइटम बनाएंगे, ठीक है, चिकन का। हाँ ठीक है भाई। बीच में ना भाई लहसुन किलो कितना हो गया था जानते हो? हाँ, 400 रुपये से ऊपर चला गया था ना। आजकल थोड़ा कम है भाई। हाँ, इसीलिए तो जैसे ही मैंने सुना 120, मुझे झटका लगा पहले तो 440 वोल्ट का। ये 400 रुपये से 120 आ गया, दे दो भाई 1 किलो, बोला मैंने तो इमीडिएटली, बिना सोचे समझे। वो डाली क्या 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 डाली बोलते हैं हमें? वो टूर दाल। टूर दाल, हाँ वो भी ऊपर चल रहा था बोलते थे। वो भाई और ऑफर नहीं कर रहा है। नहीं, सच्ची बताऊँ तो ऑफर तो चल ही रहा था। टूर दाल भी काफ़ी महंगे मिल रही है। ये कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ मैं, रियल में बता रहा हूँ, मतलब जो हमारे साथ होता है ना वही बता रहा हूँ मैं। रियल में टूर दाल एक्चुअली बहुत कॉस्टली है ना, तुम तो जानते हो। हमारे यहाँ पे कितने बिकते हैं? 170, 180, मिनिमम से मिनिमम 160, सबसे जो ख़राब क्वालिटी होगा। लेकिन फ्लिपकार्ट का जो ग्रोसरी होता है ना, वहाँ से मैंने ऑर्डर किया था, 130 या 135 कुछ पड़ा था। अंदाज़ा लगाओ कितना प्राइस डिफरेंस। हाँ भाई हम जैसे मिडिल क्लास लोगों के लिए तो 10 रुपये कम हो जाए ना, वही बड़ी बात होती है। इधर 30 रुपया या फिर 20 रुपया कम हो जाएगा तो मंगवाई नहीं ऑनलाइन से। वो भी घर में लेते दे के जाते हैं भाई। घर में आके डिलीवरी दे के जाते हैं, देखो तो क्यों ना मंगवाए। इसीलिए ही बोलते रहते हैं ऑफ़र है, क्योंकि एक्चुअल में ऑफ़र होता है। और भी वो ऑफर का एडवर्टाइजमेंट नहीं करेंगे। अब खाना पकाएंगे भाई, खाना पकाएंगे नहीं तो नहीं तो हमारा ऑफर जाएगा फिर खाने का। नहीं तो हमारा एक्सपायर्ड डेटरी बेट हो जाएगा। ना क्या बोलते हो? ऐसे ही कुछ हो जाएगा। क्या हो जाएगा बोले, वो तो समझ नहीं आया मुझे। ऐसे ही मेरा मुंह से निकल गया, मैं क्या बोला मुझको भी पता नहीं। बढ़िया भाई, तेल तो डाल ही दिया था। अब ये देख रहे हो क्या है? लाल मिर्च और पंचफुटन बोलते हैं ना इसको। पंचफुटन बोलते हो। हाँ, साथ में सूखी लाल मिर्च। हाँ, डाल रहा हूँ, डालो। ये गया। और साथ में लहसुन के साथ साथ चीटी भी जाती, लहसुन। और उसके साथ साथ वो आते समय कड़ी पत्ता लाया था, वो भूल जाओगे क्या? हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। क्या कुकर बना कर भाई? डाल दो। हाँ डालो भाई। कड़ी पत्ता कितने चाहिए? इतने हो जाएंगे? हो गए। चलो तुम्हारी खुशी के लिए और 2 भी डाल दिया। जाओ, क्या खुशबू भाई, वाह वाह वाह। फटेगा तो नहीं? थोड़ा सा प्याज, खुशबू देख रहे हो? तो भैया ये तो हो गए, फटाफट टमाटर डाल दो भाई। सब डालू ना थोड़ा रखूँ? आधा डालो, इससे पहले ये जले। हाँ, तो बात ये है, एक्चुअली टमाटर को डाल के साथ भी उबाल सकते थे ना, ऐसे भी किया जाता है। बाद में डाल मतलब टमाटर को ऐसे भून सकते हैं, नहीं तो जो ट्रेडिशनल तरीका, पुराना तरीका, डाल के साथ ही टमाटर को मतलब उबाल लो, प्रेशर कर लो। उसके बाद सिर्फ यहाँ पे क्या, ये जो पंचफुटन वगैरह है इसको भुनाई करके डाल देते हैं, वैसे भी होता है। ये थोड़ा हमारा तरीका हो गया है ना, ये थोड़ा शॉर्टकट तरीका से भाई, शॉर्टकट तरीका और हमारा नया तरीका। इसमें थोड़ा मसाला वसाला मिला लेंगे हम थोड़ा, क्या बोलते हो? घर में है हर जिनिस, हर अवेलेबल नहीं होता है ना। हाँ, इसलिए शॉर्टकट तरीके से भाई। और एक याद आया भाई, क्या?
वो अदरक लच्छा जैसे भी डाल सकते हैं भाई। हाँ, बाकी ये थोड़ा हमारे तरीके से मसाला डाल बना लेंगे क्या। ऐड कर देता हूँ धनिया पाउडर, थोड़ा हल्दी पाउडर भी डाल दो। और कभी फिर एक दिन वो भी ट्राई करके बनाएंगे भाई। हाँ एक ही बार तो हर बार नहीं होता है ना। हाँ, अलग अलग तरीके से ट्राई करेंगे। हाँ, थोड़ा सा ही डालो, हो जाएगा। और थोड़ा मसाला पाउडर भी डाल देना हो, मसाला डाल बनाएंगे ना। हाँ, हो गया। क्या करना है, ये जो दाल है ये तो एक्चुअली थोड़ा गाढ़ा हो गया था, थोड़ा पानी मिलाना पड़ेगा, मिला के इसको मिला के उसमें डाल देंगे। तो ज़्यादा भी मोटा हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा दाल। तो ये थोड़ा क्रश करने जैसा कर देना है इसको, जितना मिल जाए उतना अच्छा है। अब इसमें मिला देना है भाई। देखा पक गया ना बढ़िया से, बिल्कुल भी जला नहीं था। देखो क्या लग रहा है, डालो भी हो गया। तो हो गया भाई, थोड़ी उबाल आने से हो जाएगा। नमक डाला है तो भाई। हाँ, नमक उस वक्त डाल दिया था ना। तो भाई जब तक वो उबल रहा है तब तक ये जो आलू हमने उबाले थे इसके छिलके निकाल लेंगे। हाँ निकाल लेंगे भाई। ठंडा तो हो गया है। बढ़िया होगा कैसे ये भी। इसका छिलका यहाँ पर रख देते हैं। सॉलिड उबल गया है भाई। देखेंगे भाई क्या हुआ। हो गया, हो गया लगता है। हो गया, हो गया। इतना हो जाएगा, नहीं तो ये सूख जाएगा तो भी अच्छा नहीं लगेगा। बढ़िया हो गया ना। मस्त भाई। निकाल देता हूँ। थोड़ा सा सरसों, थोड़ा सा जीरा, तो सूखी मिर्च चला। अब प्याज और हरी मिर्च डाल दो भाई। ये तो बढ़िया हो गया भाई। अब टमाटर डाल दो। अब टमाटर डाल देता हूँ। चलो भाई, पहले धनिया पाउडर ही मिला लो। देखो भाई कितने डालो, और थोड़ा डालो। हल्दी पाउडर हो जाएगा, मसाला पाउडर डाल दो। अब नमक डाल दो भाई। देखो कितना चाहिए भाई। मैश किया हुआ आलू डाल दो भाई। अभी तो मैश किया हुआ आलू। हाँ बढ़िया, तो मैश हो गया है। हो गया है ना। हाँ, डाल दो। बैटरी गया भाई। अब इसके ऊपर अंडे फोड़ दो। अच्छी तरह से पका लो भैया। पक रहा है तो पूरा आलू अंडा सब मिक्स कर दो। वाह भैया, क्या एक आलू भुर्जी बन गया है ना। पूरा मस्त। देखो भाई, बढ़िया भुर्जी। देखो ना। वाह भाई बढ़िया, मस्त ना। मस्त हो गया भाई। मुंह में पानी आ रहा है एकदम। हम्म। और थोड़ी देर बस हो जाए। मिनी मोगरा चावल है ना। हाँ, मिनी मोगरा। अब क्या हो रहा है भाई, सेट नहीं हुआ क्या। सेट नहीं हुआ था, जोर जोर से पानी का जो प्रेशर गया उससे वो हिल गया। पकड़ के पकड़ना है भाई। हाँ, नहीं तो हल्का वाला पेन होता है ना इसलिए। नहीं तो भूखा सोना पड़ेगा लगता है। खुला छोड़ देते हैं तो मक्खी गिर जाते हैं। देखो
जानबूझ के लाइट थोड़ा दूर दूर रखा है मैंने, क्योंकि इतने कीड़े उड़ रहे हैं, भिन भिना रहे हैं, कुछ गारंटी नहीं ना, गिर जाएंगे तो फिर कीड़ों का खाना हो जाएगा फिर। हर जगह पे कीड़े ही कीड़े हैं भाई, जहाँ भी जाओ कीड़ा ही कीड़े। हाँ, अब एक काम करते हैं, ये बड़े बड़े कटोरे में ना दाल ले लेंगे, ये जो प्लेट्स हैं इनमें परोस देता हूँ आलू अंडा भुर्जी, ठीक है। क्या टेक्सचर देखो, जबरदस्त। बाकी मुझे तो चम्मच से ही खाना पड़ेगा, क्योंकि मेरे साथ हो गया छोटा सा ट्रेजेडी, क्योंकि बाकी का खाना तुमने बनाया ना, वजह तो जानते ही होगे। इसलिए मैं खाना बना रहा था, पता नहीं कैमरे में आया कि नहीं, उस टाइम में तेल का एक छींटा गिर गया ना, यहाँ पर फूल गया है, इसलिए मतलब ज़्यादा तो चोट नहीं है, लेकिन जलन बहुत हो रहा है, तो जलन की वजह से मैं खाना नहीं पका पाया। गर्मी थोड़ी भी लगती है तो बहुत जल रहा है, इसी वजह से खाना भी नहीं खा पाऊँगा हाथ से अभी, तो मतलब खाना पड़ेगा भाई। ठीक है भाई, बाकी कल को घर में जाके दवाई लेना भाई, हाँ ले लूँगा, लगा लूँगा, कुछ मलहम पट्टी करवा लूँगा भाई। बाकी दाल वगैरह क्या हुआ है देखो भाई, थोड़ा दाल तड़का मसाला दाल हो गया ना, ढाबे के स्टाइल में ये लगता है। दाल को ही चखता हूँ सबसे पहले, क्या लग रहा है, खुशबू देखते हैं, कमाल है भाई, कमाल। चखो, नंबर 1 भाई, मजा आ गया। ऐसे दाल कभी पकाई नहीं है हमें, कभी नहीं, पहली बार में ऐसे होगा, सोचा नहीं था। घी भी थोड़ा पड़ता तो और भी मज़ा आता है। देसी घी भी डाल सकते हो, जो खाते हैं देसी घी थोड़ा डाल सकते हैं, लच्छे अदरक डाल सकते हैं। और ये आम जो उस वक्त गए थे वहाँ से तोड़े हुए पके हुए आम, मीठा है, देसी आम। नॉर्मली देसी आम मीठे होते हैं। आलू अंडा भुर्जी, शानदार, ये भी जबरदस्त। तो सारा कुछ परफेक्ट, नमक वगैरह एकदम सही, देखो एक नंबर भाई, मज़ा आया ना। मज़ा आया। पहले मैं क्या करता रहा घर में, भुजिया ऐसे पार्डू के जैसे नहीं हो रहा था, इसको गोटा गोटा बोलते ना ये। हाँ, अंडे का थोड़ा दाना दाना रखा। हाँ, दाना दाना वाला खाया था, ऐसे वाला नहीं खाया था। ये अच्छा लगा ना अभी। ये कहाँ से देख के आया था भाई? खुद से थोड़ा एक्सपेरिमेंट कर लिया था भैया, ये मैंने। बड़ा है भाई, चारों तरफ थोड़ा देख लिया, तो नजर मार लिया, निगरानी रख लिया भाई, सब सेफ है, कोई जानवर था नहीं। अब चैन की नींद सो सकते हैं दोस्तों, है ना। हो, मैं और रह नहीं सकता भाई, पूरा हाथ पैर सब दर्द कर रहा है। मेरा भी भैया, आज इतने दूर चल के आए, ऊपर से इतना सारा काम कर लिया दोस्तों। गुड नाइट। गुड नाइट दोस्तों। बहुत काम था भाई आज तो, ऊपर से फिशिंग वगैरह। सो जा भाई, गुड नाइट।